Yes, good morning, beta. Today we are going to start with the new chapter, that is surface area and volume. In this chapter, we will discuss about the different solid shapes. We will discuss their surface area, means total surface area, curved surface area, and their volumes. So let's write all the formulas. Let's discuss all the figures one by one. After writing the formula, we will start with the exercise. Now, the first figure is your cube. You will make one table. You can write it in table or you can write it for the individual figure. Cube is there. So you will draw this cube first. Now, let's discuss about the curved surface area. Curved surface area means the portion that you see when you look at the side walls of the room. So, curved surface area is weight. Pushkar is there in the class, Pushkar. Waiting room में सहर्ष, गुरकिरत और गुरसेवक है जो उनके फ्रेंड्स है उनको इन्फॉर्म करो. पैटर्न नहीं बताना, सिर्फ ये कहना जिस पैटर्न में मैम ने कहा उसमें एंटर करो. ठीक है, देखो इधर कर्व्ड सरफेस एरिया में साइड फोर वॉल्स आएंगी. वन ये पीछे वाली, ये साइड वाली और ये फ्रंट वाली. ये क्या है लेंथ, ये क्या है ब्रेथ और दिस इज योर हाइट. ठीक है, सो कर्व्ड सरफेस एरिया इज आप साइड वॉल्स लोगे, दीज टू ऑपोजिट वॉल्स आर सेम एंड दीज फ्रंट वॉल एंड बैक वॉल इज ऑल्सो सेम. सो योर कर्व्ड सरफेस एरिया इज टू एल प्लस बी इन टू एच. आप सिंगल वॉल का एरिया निकाल के उसका डबल कर दो एंड देन यू विल टेक 2h कॉमन, दैट विल बी योर कर्व्ड सरफेस एरिया. टोटल सरफेस एरिया मींस एरिया ऑफ फोर वॉल्स प्लस एरिया ऑफ टॉप एंड बॉटम. ये टॉप की ये क्या है लेंथ और ये जो इसकी ब्रेथ है दैट इज b. तो इसका एरिया आ जाएगा lb, नीचे वाले का भी lb आ जाएगा, दैट विल बी ट्वाइस ऑफ lb. ओके, दैट विल बी ट्वाइस ऑफ LB. तो ये तो आपके पास ऑलरेडी है, तो ये हो जाएगा 2LB plus BH plus HL. This will be your total surface area. Now volume is, volume देखो, volume क्या होता है? Area of base into height. Area of base. Area is in the form of rectangle whose area is LB and height is H. So, ye ban jayega LB into H, that is LBH. Ek aur baat main aapko bata dun, jo surface area hota hai, isme kya hota hai? Perimeter of base. Ye dekh lo, ye perimeter hai. Ye perimeter of rectangle hota hai, 2 length plus breadth into height. So, learn karne ka method hai. In case of surface area, you will take perimeter of the base into height and in case of volume you will take area of base into height. So ye kya hai aapka perimeter of base into height. Got it? Perimeter of base into height. Theek hai, this is the method to learn it. Or volume ke case mein area of base into height. Now let's start with the second figure, that is your cube. Cube is a special type of cuboid.
क्यूबॉइड जो क्यूब है कोई स्पेशल चीज है, एक ऐसा क्यूब है, एक ऐसा क्यूबॉइड है जिसकी लेंथ ब्रेंथ और हाइट इक्वल है. क्यूब इज अ स्पेशल टाइप ऑफ क्यूबॉइड हुज लेंथ ब्रेथ एंड हाइट आर इक्वल. ठीक है, तो इसका मतलब अगर लेंथ ब्रेथ और हाइट तीनों को सेम कर दो ए ए ए, देन यू विल डराइव द फॉर्मूला ऑफ दिस. मैंने अभी आपको बताया कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होता है, पेरीमीटर ऑफ बेस इनटू हाइट, और आपने इसको क्या लिया है ए, ए और हाइट को भी क्या लिया है ए. तो पेरीमीटर क्या होता है स्क्वायर का, ये स्क्वायर बन रहा है ना, ये क्या होता है फोर ए इंटू हाइट क्या है एच, तो आंसर क्या आ गया फोर ए स्क्वायर. टोटल सरफेस एरिया क्या आ जाएगा, कर्व्ड सरफेस एरिया प्लस एरिया ऑफ टॉप एंड बॉटम, ऊपर भी स्क्वायर है नीचे भी स्क्वायर है, इसका एरिया ए स्क्वायर इसका एरिया ए स्क्वायर, क्या आ जाएगा टू ए स्क्वायर, दैट विल बी योर सिक्स ए स्क्वायर. ये भी ऐसे ही आया है. ठीक है, नाउ वॉल्यूम, वॉल्यूम इज एरिया ऑफ बेस इंटू हाइट, एरिया ऑफ बेस क्या है ए स्क्वायर इंटू हाइट क्या है ए, दैट इज ए क्यूब, एरिया ऑफ बेस इंटू हाइट दैट इज ए क्यूब. इज इट ओके? नाउ लेट्स स्टार्ट विद द नेक्स्ट फिगर, दैट इज योर सिलेंडर. Height of the cylinder is h, radius is r, this is also r, this height is h. Now we want curved surface area. Curved surface area means perimeter of the base, perimeter means circumference of the base, that is 2 pi r into h, that is 2 pi r h. Next is total surface area, that is curved surface area plus area of top and bottom. Curved surface area is 2 pi r h. Area of top, top पे क्या है circle, bottom पे क्या है circle, तो circle का area क्या होता है pi r square, तो that will be 2 पाई आर स्क्वायर, टेक टू पाई आर कॉमन, एच प्लस आर, टू पाई आर एच प्लस आर. वॉल्यूम इज एरिया ऑफ बेस मींस पाई आर स्क्वायर इंटू एच, दैट इज पाई आर स्क्वायर एच, पाई आर स्क्वायर एच. Next figure is your cone. Cone means right circular cone. ये कोन आपने लिया. ये जो कोन है ये कैसे फॉर्म होता है, ये कोन जो है कैसे फॉर्म होता है, जब आप किसी सर्कल के, एक मिनट देखो जरा, आपने सर्कल को यहां से कट किया और आप इसे फोल्ड कर देते हो, तो इसका मतलब ये वाला जो पोर्शन है एक तरह से वो ये पूरा कन्वर्ट होके इसके ऊपर ओवरलैप हो जाता है, इस तरह से ये बन जाता है. ठीक है, तो ये एक तरह का सेक्टर हो गया, जब आप इसको सारा ओवरलैप कर दोगे एक तरफ से कट करके सारा फोल्ड कर दिया, तो एक तरह का ये सेक्टर फॉर्म हो जाता है. तो इसका मतलब जो इसका कर्व्ड सरफेस एरिया है वो क्या होगा, एक तरह का एरिया ऑफ सेक्टर होगा, और वो भी एरिया ऑफ सेक्टर वो नहीं होगा जो हम फाइंड करते हैं थीटा बाय 360 वाला, बट इट शुड बी इन टर्म ऑफ लेंथ ऑफ आर. तो हमने लेंथ ऑफ आर्क का फॉर्मूला किया था, एरिया ऑफ सेक्टर इज इक्वल टू लेंथ ऑफ आर्क इनटू रेडियस बाय टू, सो वी विल यूज दैट फॉर्मूला टू गेट द कर्व्ड सरफेस एरिया ऑफ दिस कोन. इसकी स्लांट हाइट एल है, परपेंडिकुलर हाइट एच है, और ये रेडियस आर है. सो दिस इज योर राइट कोन. जब आप कोन लगा, एक टेंट फॉर्म में कोन अगर आप देखते हो तो सेंटर का जो वर्टेक्स होता है
वो बेस के साथ 90 डिग्री फॉर्म करता है, तो इस तरह से यहाँ पे राइट एंगल ट्राइंगल बनता है. नाउ व्हाट यू विल डू हियर इज यू विल फाइंड कर्व्ड सरफेस एरिया एंड दैट विल बी गिवन बाय एरिया ऑफ सेक्टर एंड एरिया ऑफ सेक्टर विल बी गिवन बाय लेंथ ऑफ आर्क इनटू रेडियस डिवाइडेड बाय टू या वन बाय टू लेंथ ऑफ आर्क इनटू रेडियस. दिस फॉर्मूला यू हैव ऑलरेडी डन. लेंथ ऑफ आर्क इज लेंथ ऑफ आर्क में क्या आएगा, एल आता है यहां पर, तो लेंथ मतलब वहां पे क्या आ जाएगा, टू पाई आर. लेंथ मीन्स ये पूरी जो आर्क इस टाइम आपके पास ये कर्व्ड पोर्शन बन रहा है, टू पाई आर. रेडियस ठीक है, तो टू पाई आर इंटू एच आ जाएगा. पाई से ये लेंथ ऑफ आर्क में आप यहां एल लो, एक मिनट देखो, इंटू आर ठीक है. तो अगर आप यहाँ पे जो फॉर्मूला आप बनाते हो लेंथ की जगह पे यहाँ क्या आएगा, वैसे फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर एल. अब यहाँ पे आपको पाई आर एल चाहिए ठीक है, तो यहाँ पे आप लोगे टू पाई आर इंटू एल, यहाँ पे वन बाय टू था साथ में, ये कैंसिल हो गया, फॉर्मूला आ गया पाई आर एल. ओके, टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, लेंथ ऑफ टोटल सरफेस एरिया में क्या होगा, यहाँ पे टोटल सरफेस एरिया में क्या होगा, कर्व्ड सरफेस एरिया प्लस एरिया ऑफ बॉटम दैट इज पाई आर स्क्वेयर. टेक पाई आर कॉमन, एल प्लस आर, एल प्लस आर. नेक्स्ट इज योर स्फीयर. स्फीयर स्फीयर का कर्व्ड सरफेस एरिया होता है फोर पाई आर स्क्वेयर. टोटल सरफेस एरिया इज ऑल्सो सेम दैट इज फोर पाई आर स्क्वेयर एंड वॉल्यूम इज 4 by 3 pi r cube. 4 by 3 pi r cube. नेक्स्ट इज हेमी स्फीयर. हेमी स्फीयर मीन्स हाफ ऑफ द स्फीयर, मीन्स यू विल मेक हाफ ऑफ दिस. कर्व्ड सरफेस एरिया इज हाफ ऑफ दिस दैट इज टू पाई आर स्क्वेयर. टोटल सरफेस एज यू हैव सीन दैट इन केस ऑफ स्फीयर कर्व्ड एंड सरफ टोटल बोथ आर सेम, बट इन केस ऑफ हेमी स्फीयर इट विल नॉट हैपन बिकॉज इन केस ऑफ द हेमी स्फीयर if you cut it you will have total surface area this plus area of this that is 2 pi r square plus pi r square that is 3 pi r square because everything that we are talking about is a solid shape. Solid means this is filled from the inner side. To filled hai to upar jab aap jaise aap rubber ball hoti hai agar aap usko center se cut karte ho तो अंदर से फिल होती है, तो उसके केस में यहाँ ऊपर भी आपको पूरा फिल सरफेस दिखाई देता है, तो दैट इज आल्सो सर्कुलर, सो दैट्स व्हाई आई हैव एडेड पाई आर स्क्वायर, सो दैट विल बी टोटल 3 पाई आर स्क्वायर एंड वॉल्यूम इज हाफ ऑफ दिस
दैट इज 2/3 pi r³. All these formula you have already done in your 9th class, if you remember. Okay. And one more topic is there in this 9th class, that is frustum. I think that is deleted. So that is at the end of the chapter that I will discuss and will tell you. But now we have these formula, we can start the exercise. And all questions are based on very much calculations. So you have to be very much active while solving these questions. Please read it out once so that we can start the exercise. Exercise 13.1, question number 1. In the first question, 2 cubes each of volume 64 centimeter cube are joined. 2 cubes are there and these 2 cubes have been joined. The volume of the first cube is 64. The volume of the second one is also 64. If the volume of the cube is given, can we use the formula of volume, that is a cube, to get the missing side? So let's find the side of the cube. As both the cubes are same, the side of both the cubes will be same. Volume of cube is given, that is 64 centimeter cube, and the formula of volume is side cube, a cube. So it will be a is equal to cube root of 64. Cube root means you will make 3 factors. If the factor occur in group of 3, then it will come out of the root, otherwise it will stay inside, that will be 4 centimeter. Okay, so if 2 cubes are joined together, which figure you will get? New figure is cuboid, whose length is, ये भी 4 है, ये भी 4 है, तो length कितनी हो गई? 8. Breadth कितनी है? 4. Height is again 4. So what you have to do is, you have to find the surface area. Surface area means total surface area. Surface area means total surface area. So let's find the total surface area. That is twice LB plus BH plus HL. Length is 8, 4. Breadth is 4, height is 4. Height is 4 and length is 8. 32 plus 16 plus 32 into 2. 64. Plus 6, 70, plus 10, 80. That is 160 centimeter square is the total surface area of the 2 cubes that are joined together. Do it and tell me if you have any doubt.
क्वेश्चन नंबर टू, ए वेसल इज इन द फॉर्म ऑफ द हॉलो हेमिस्फीयर. माउंटेड बाय अ हॉलो सिलेंडर, मीन्स इसके ऊपर एक सिलेंडर है. ओके, द डायमीटर ऑफ द हेमिस्फीयर इज 14. ये डायमीटर जो है 14 है. डायमीटर 14 है तो रेडियस कितना होगा? 7. एज यू नो दैट द रेडियस इज 7 एंड दिस इज हेमिस्फीयर, सो द सेंटर ऑफ दिस हेमिस्फीयर इज हैविंग डिस्टेंस ऑफ 7 सेंटीमीटर फ्रॉम ईच पॉइंट लाइंग ऑन द बाउंड्री. हेमिस्फीयर है ना, अगर इसका सर्कल कंप्लीट कर दिया जाए इस तरह से, तो ये जो सेंटर पॉइंट है इसका, सारे पॉइंट जो लोकस है, ये इससे क्या होगा? सेम होगा. तो दैट विल बी योर रेडियस. तो इसका मतलब रेडियस ऑफ स्फीयर भी सेम है, मतलब हेमिस्फीयर भी, और सिलेंडर का रेडियस भी सेम है. और इसकी हाइट भी क्या है? हाइट ऑफ हेमिस्फीयर जो है वो भी 7 है, सेम है. हाइट ऑफ हेमिस्फीयर इज 7, दैट इज सेम. गॉट इट? Now the total height of this vessel is, total height of this vessel is 13. Total height of the vessel is 13. Then height of cylinder will be, the total height is 13 and height of hemisphere is 7, then 13 minus 7 is 6 centimeters. That is the height of the cylinder, that is small h. तो हाइट ऑफ सिलेंडर आपके पास आ गई. नाउ व्हाट यू हैव टू फाइंड इज, यू हैव टू फाइंड द इनर सरफेस एरिया. इनर सरफेस एरिया मींस जो कर्व्ड सरफेस एरिया, इनर मींस कर्व्ड, ठीक है? तो आपने कर्व्ड सरफेस एरिया निकालना है ऑफ सिलेंडर, देन ऑफ हेमिस्फीयर, देन यू विल एड, दैट इज 2π. अब देखो सिलेंडर का निकालना है, इसकी बाउंड्री का पेरीमीटर क्या आएगा? 2πr into h. तो 2πr h, That is 22/7. Radius is, मैं आपको हमेशा सजेस्ट करूंगी अलग अलग फाइंड करके एड करो, ठीक है? अगर किसी में कुछ कॉमन है तो आप बाद में ले सकते हो, तब स्टार्टिंग में ध्यान रखना. अदरवाइज वैसे अलग अलग करोगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी और मार्क्स भी ज्यादा कवरेज होगी, वो मैं आपको बताऊंगी कैसे. ये कैंसिल, ठीक है? इसको इससे मल्टीप्लाई किया, 44 into 6, 6 4s are 24, 24 plus 2 26 सेंटीमीटर स्क्वायर. सो दिस इज द कर्व्ड सरफेस एरिया ऑफ सिलेंडर. नाउ लेट्स फाइंड कर्व्ड सरफेस एरिया ऑफ हेमिस्फीयर, दैट इज 2πr² रेडियस इज 7 into 7, कैंसिल इट आउट, 44 into 7, 7 4s are 28 प्लस ये आ गया 30. नाउ curved surface area of vessel, add them, 264 plus 308 is equal to 572 centimeter square. So this is the curved surface area of the entire vessel. So that's it for today. And today you will write all the formulas in the FAIR notebook and you will do the second question in the homework. And let me check if fourth question is same. Fourth question is easy. Cube is given, side is given. Surface area find karna hai, that you can do in the homework. Fourth question is your homework. And next question we will start in the next class.